हेलो दोस्तों, जे सर सर्विस में आप लोगों को स्वागत है। दिल थाम के बैठिए, ऑडियोटोन AD 9000 और आहूजा का 2000 वाट का साउंड टेस्टिंग सुनने के लिए मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को साउंड टेस्टिंग सुनने के लिए मिलेगा। तो गाइज, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं गाइज, ये दुर्गा पूजा का पैंडल वगैरह आप लोग देख सकते हैं। सेटअप गांव में लगा है, इसलिए ऐसा ही एक प्रोग्राम होगा यहाँ पर। और नाइट में प्रोग्राम होगा गाइज, सांस्कृतिक प्रोग्राम होगा जो कि गांव में ज़्यादातर होता है और अच्छा होता है। और देख सकते हैं यहाँ पर गाइज सेटअप, और ये गांव का मुखिया है गाइज। जैसे कि मेंबर प्रधान पंचायत में होता है ना, वैसे ही एक पंचायत का ये उप प्रधान है। तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइज, अभी सेटअप का काम चल रहा है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और लुक वगैरह काफ़ी अच्छा लगा, जैसे कि देखने में अच्छा है तो बजने में भी अच्छा है गाइज। और यहाँ पर एम्पलीफायर है ऑडियोटोन का, एनएक्स ऑडियो का, और ये ऑडियोटोन का भी है गाइज AD 9000। तो यहाँ पर गाइज ये एम्पलीफायर देख सकते हैं, ये देखिए RL 7000 AD है। तो ये एम्पलीफायर 2 ohms फुल्ली रिकमेंडेड है गाइज। बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी निकलता है 2 ohms में, तो आप लोग ले सकते हैं 2 ohms में, जो कि टॉप वर्जन में काफ़ी अच्छा होगा और मुझे काफ़ी पसंद आया गाइज। तो ये लुक आप लोग देख सकते हैं। अभी लाइट का काम चल रहा है थोड़ा बहुत, और रात को प्रोग्राम होगा, और इस प्रोग्राम पर ही आप लोगों को साउंड टेस्टिंग सुनने के लिए मिलेगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऑपरेटर है लाइट का। तो गांव से हमारा 2-3 किलोमीटर दूर है गाइस। तो आप लोग हेडफोन लगा लीजिए और इस वीडियो का मजा लीजिए। रुको जरा, सबर करो। शिवा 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 शंभो। अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चांडाल का। तो गाइस, वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? और ये विसर्जन का टाइम है गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।